सारे छिपाए हुए सिक्के मुझे चाहिए। सफाई कर्मचारियों को बुलाओ, हमें उनकी जरूरत पड़ेगी। सफाई करनी पड़ जाएगी। पेश करता हूँ ट्रैट्रिक सिस्टम के सबसे ज्ञानी बुजुर्ग, सबसे ज्ञानी बुजुर्ग। वेलकम, मेहमानों का स्वागत है स्कल रिज पहाड़ के हमारे मशहूर स्पास में। इस तरफ आइए। मैं समझाता हूँ, ट्रैट्रिक सिस्टम में आम भाषा नहीं बोली जाती।